Friends, this is Vikram Prasad Baliawala in the USA or America. In this video, I have shown that we called a professional tree cutting and tree trimming company as many of the trees had become very tall and some of them had been rotting, and we were afraid that they may fall on our home, damaging or causing more damage than the not doing it or spending money on this professional company work. So it is worth seeing this video from beginning to end. It was taken for 4 hours, and I just wanted to show you only in 25 minutes, to prove and to show you how complex this job, is. So it is not a easy job, especially cutting the big trees and grinding them and work by 4 or 5 people and then 3 trucks. So it is not a easy job, and I will suggest that if you have trees around your home, make sure you call a professional company, a trimming company, and let them do, because it is beyond one's reach. They have many machines, and they have very good, well-trained professional tree climbers and other workers. As you can see here, he is cutting the branches. And here, this is the guy will be climbing. As you can see, he has a complex system of system wearing on his back, leg, and a very special kind of shoes. So I had never seen this kind of work before, and I thought I must show you how they do. And they carry this chainsaw with them, very high height, and they cut the branches one by one, and they tie them before cutting so that they do not fall on the home. So it's a very professional work. My friends, I would suggest that you should see this. Look at this one. This guy is so professional. He's like a squirrel climbing very high, and is just hanging on the trees. And they, by the way, they rope them. As you can see, there are ropes. So it is not a ordinary work. It's a very complex work, avoiding the damage to the home, and then bringing the trees down, the branches down, and then using their manpower and skill to trim the trees and bring the rotten tree down. So here you can see this is a tree grinder, and is a and in the you can see the truck where these grinder will be grinding and throwing the trees there. Look at this one. This guy is climbing. Look. His shoe is very special, and there is a hook in it which hooks the tree bark very nicely, and then he is climbing very professionally, then cutting the branches and tying these branches to bring them down. So I will suggest just watch entirely and learn how the tree cutting is done by a professional company, which is not easy job, and I would suggest that you should always let a professional company do it. Now I want to tell that we have lived in this house for 25 years. The trees initially were small, and in 25 years they have grown so big, and some were very close to house, and we were afraid that they will fall. And
on our home and damage much more than spending some money and having this tree branches cut and the rotten tree removed. So I would suggest please watch and see their very professional work, uh, which I took it for 4 hours and I have shown only for 25 minutes. So it is worth seeing. And look at that. Look at that. The branch is already tied with a rope and he's letting it go down. And look at these guys. 3 people, 4 people are pulling it away from the home. And this guy keeps climbing and cutting the branches one after the other. And then he will cut this tree, which is rotten, and woodpeckers had done quite bit damage. This was very close to home, and then ultimately he will cut this tree, and you know. So please watch, subscribe, share, comment. जो मेरे हिंदी स्पीकिंग भाई हैं, देखिए ये प्रोफेशनल कंपनी जो हैं अमेरिका में, ट्री कटिंग कंपनी, बड़े ट्रेंड हैं। और ये जो प्रोफेशनल लोग हैं बड़े ट्रेंड हैं। देखिए ब्रांच को कैसे रस्सी से बांध रहे हैं और ये पेड़ के ऊपर स्टेम पर कैसे खड़े हैं। इनका जो शू है बहुत ही स्पेशल है, और जो अपने बैक में पहने हुए हैं, हिप में पहने हुए हैं जो गियर, बहुत ही स्पेशल काइंड का है। और ये लोग इतने ट्रेंड हैं कि मैं क्या कहूँ। देखिए कैसे एक एक ब्रांच काट रहे हैं। और इस ट्री में आप देख रहे होंगे कि यहाँ वुडपेकर का भी डैमेज बहुत है। तो ये अगर आप किसी सब डिवीज़न में या घर में रहते हैं तो आपको ये देखना पड़ेगा, और नहीं तो कोई ट्री गिर गया आपके घर पर तो बहुत ही एक्सपेंसिव हो जाता है, जिसमें कि 50,000 खर्च होते हैं। और वही नहीं, फिर आपको इंश्योरेंस से लड़ना पड़ेगा। ये आप अगर स्मार्ट है तो इसको आपको पहले ही कराना पड़ेगा। तो हम लोग यही सोचे कि ये है कराना बहुत ही ज़रूरी है कराना। 25 साल के भीतर में हम लोग कभी भी नहीं कराए थे। तो देखिए ये कैसे जो ये ट्री है पहले ब्रांचेस काटे हैं, अब उसके बाद में ये जो ट्री है उसको छोटा छोटा करके काट रहे हैं और उसको बांधे हुए हैं कि ये कहीं घर के ऊपर न गिरे या और कोई डैमेज न करे। तो अब देखिए ये मेन स्टेम को काट रहे हैं पेड़ का, और उसके बाद में जो है इसको उठा करके ले जाएंगे। इनके पास ये मशीन भी है। तो ये मेरे को बहुत अच्छा लगा वॉच करके और अप्रिशिएट करने के लिए कि ये काम जो प्रोफेशनल लोगों का है। कुछ काम ऐसा है जो कि अगर आप अपने घर में रह रहे हैं तो आपको करवाना ही है, जैसे रूफिंग हुआ, साइडिंग हुआ, तो ऐसे वैसे घर में काफ़ी काम होते हैं और आपको वॉच करके रहना पड़ता है। तो देखिए ये कैसे काट रहे हैं, और नाच बनाए थे वहाँ पर स्टेम में, मेन स्टेम में नाच बनाने के बाद में ये काट करके देखिए गिराने जा रहे हैं। और देखिए इसको ऐसे गिराएंगे, देखिए कि जो है नीचे नहीं जाएगा, और जो बांधे हुए हैं और उसको जो है उसी देखिए कैसे ये एक अच्छे से गिराए। तो ये देखने लायक था। कोई डैमेज नहीं हुआ मेरे घर को। देखिए फिर ये नीचे उतर रहे हैं और अपने को बांधे हुए हैं, पाँव में भी बांधे हैं, हिप में भी बांधे हैं, और खड़े हुए हैं बहुत कायदे से। और फिर इस पेड़ को काटेंगे। तो आप इसको देखिएगा कि कैसे ये लोग जो हैं इतने ट्रेंड हैं कि मैं क्या कहूँ। तो ये इतने जो ये सड़ा हुआ पेड़ है इसको ये नीचे से काटेंगे, और फिर उसको देखे ये काट रहे हैं और इसमें नाच बनाते हैं ये लोग पहले। और नाच बनाने के लिए जो है बनाने के बाद में तब जा कर के ट्री को काटेंगे। तो ये बहुत प्रोफेशनल काम है। ये नहीं है कि आप छोटा जो है कोई काम हो। ये बहुत ही अच्छे से काम किए, और ये हम कोशिश किए हैं कि पूरा जो ये ट्री काटने का
और फिर ट्रिमिंग करने का हम आपको दिखाएं। और इसमें हम आपको बोले हैं कि 15 ट्री करीब काटे गए हैं, ट्रिम किए गए हैं। और एक ट्री जो है, एक या दो जो भी हो, जो सड़ गए थे उनको काटा गया है। तो ये काम बहुत प्रोफेशनल लोगों का है। देखिए, ऐसे पहले ये लोग नाच बनाता है, और नाच बनाने के बाद में जो है उसको काटेंगे ऊपर से, फिर उसको नीचे से भी काटेंगे जड़ के पास से। तो ये काम जो है बहुत ट्रेंड लोगों का है, और ये देखने लायक है। एक्सक्यूज मी, बोलते बोलते कभी कभी गला जो है सुबह में फंस जाता है, तो आप ग्रागी होते हैं तो आप समझिएगा कि ये मेरे को जो वीडियो लेने के बाद में एडिट करना पड़ता है। एडिट करने के बाद में फिर ये टाइटल्स लिखना पड़ता है, और उसके बाद में फिर जो है बोलना पड़ता है। तो 10 मिनट 15 मिनट लगातार बोलने के लिए, देखिए ये पेड़ कितना सड़ा हुआ है, और वुड पेकर उसको सब खा करके बहुत डैमेज किए हुए थे। तो मुझे खुशी है कि ये ट्री काटा गया, और घर के डैमेज को बचाया गया। तो प्लीज़ वॉच करें, सब्सक्राइब करें, शेयर करें, और इस तरह के काम को एप्रिसिएट करें कि ये सब काम बहुत ही प्रोफेशनल है। और ये प्रोफेशनल लोगों की आप तारीफ़ करें कि कैसे अच्छे से काम करते हैं, बिना कोई डैमेज को, या दे मिनिमाइज़ करते हैं कि घर का कोई ख़ास मेन स्ट्रक्चर को कोई डैमेज नहीं हो। तो ये कोई आसान काम नहीं है। अब देखिए, इस स्टेम को सब जो है इनके पास बड़ी मशीन, ये मशीन है जो कि उठा करके ले जाएगी। एक ट्रक है रोड पर जहाँ उसमें रखेंगे, और उसके बाद में ये देखिए, अब ये दूसरे ट्री पर एक वॉलनट ट्री है जिसमें बहुत से ब्रांचेस हो गए थे, और काफ़ी डैमेज कर रहे थे प्रॉपर्टी को। तो अब देखिए उस पर चढ़ रहे हैं, देखिए कैसे चढ़ते हैं ये लोग। और इनकी ट्रेनिंग ऐसी है, रस्सी में बने हुए हैं, और खींचने वाले खींच रहे हैं, और ये ऊपर चढ़ रहे हैं, और फिर ब्रांचेस को ट्रिम करेंगे। तो 15 ट्री जो हम बोले हैं आपको कि ये ट्रिम किए, और ट्रिम करने के बाद में अब जो मेरा प्रॉपर्टी है काफ़ी अच्छा दिखता है। और जो क्रैब एप्पल थे करीब 2500 साल में बहुत बड़े हो गए थे, जिसको कि हम लोग ट्रिम करवाए हैं। ये जो जापानीज़ मैपल है, क्रैब एप्पल ट्री है, और दूसरे भी ट्री हैं, मैपल ट्री, और जो दूसरे ट्री हैं उनको हम लोग ट्रिम करवाए हैं। तो देखिए कैसे ये ले गए और अपने ट्रक में डाले हैं। और ये काम देखिए ये कितना ऊपर चढ़े हुए हैं, और इसमें जो है ब्रांचेस को ट्रिम करेंगे, पेड़ को नहीं काटेंगे, ट्रिम करेंगे। तो जो जो ब्रांचेस हैं घर की तरफ में उसको ट्रिम करके काट करके निकाले हैं। तो ये सब चीज़ देखने लायक है, समझने लायक है। और मैं यही कहूँगा कि आप समझिए कि मैं करीब नवंबर 2023 तक 700 से ज़्यादा वीडियो हम डाले हुए हैं यूट्यूब पर। डेली एक वीडियो डालते हैं हम आपको दिखाने के लिए कि अमेरिकन वे ऑफ लाइफ कैसा है, कैसे लोग घरों में रहते हैं, और फिर अपने प्रॉपर्टी को बचाने के लिए, नेचर में रहने के लिए उनको पैसे खर्च करने पड़ते हैं। हाँ, बात सही है, लेकिन इसका कोई दूसरा रास्ता नहीं है। तो देखिए ये कैसे जो है ट्री ब्रांचेस को ग्राइंड कर रहे हैं बहुत अच्छे से। और जो काम के अंत में आप देखिएगा कि ये लोग साफ़ भी किए बहुत ही अच्छे से, ब्लो करके चारों तरफ से ब्रांच अगर कोई छोटा गिरा हुआ था तो उसको उठाने के बाद में ब्लो किए हैं अंत में। तो ये प्रोफेशनल कंपनी का काम है कि काम अच्छे से करें ताकि वो और कस्टमर्स को रिकमेंड कर सकें, और कोई लायबिलिटी इनको न हो।
तो ये सब करवाना बहुत ज़रूरी था, जिसको कि हम आपको दिखाए हैं। तो मैं यही कहूँगा कि आप ध्यान से देखिए और इन लोगों को वर्क के इनके वर्क को समझिए कि ये सब काफ़ी डेंजरस वर्क होता है। और ये लोग जो ट्री क्लाइंबर हैं, गजब के आदमी हैं, स्क्वायरल की तरह से ये चढ़ते हैं और इन्हें होता नहीं है। लकली थैंक्स गॉड गिरते नहीं हैं। बहुत ही ट्रेंड आदमी हैं ये लोग। तो ये देखिए कैसे वो ट्री ब्रांच को पहले बांध देते हैं, फिर काटते हैं, और ये नीचे में ये लोग हैं जो कि उसको खींच रहे हैं। तो ऐसे देखिए 3-3 आदमी उनको खींच रहे हैं ब्रांच को, ताकि घर को कोई डैमेज नहीं हो। तो मैं यही कहूँगा कि आप देखिए और समझने का कोशिश कीजिए। और मैं तो यही कहूँगा कि मेरे को कमेंट करके इनकरेज कीजिए, ताकि मैं समझूं कि हाँ मेरा वीडियो आपको अच्छा लगता है कि नहीं। देखिए ये आसान काम नहीं है मेरा कि आवर आफ्टर आवर वीडियो लें 4 घंटे का, और फिर उसको 20-25 मिनट या 10 मिनट में शॉर्ट करें एडिट करके, और फिर उसमें जो है म्यूजिक डालना या हमको बोलना, जस्टिफाई करना। तो ये बहुत ही मैंने प्रोफेशनल काम है। यूट्यूबर लोग जो हैं, मैं तो यूट्यूबर लोगों की बहुत तारीफ़ करता हूँ कि देखिए कितने यूट्यूबर 10 साल पहले उतने नहीं थे जितना कि अब यूट्यूबर हुए हैं, गांव-गांव में, शहर में। और ये लोग बहुत अच्छा काम कर रहे हैं। तो मैं तो सैल्यूट करता हूँ यूट्यूबर्स लोगों की। वो लोग ट्रैवल करता है और बहुत तकलीफ़ से वीडियो बनाता है, और लोगों को देखने के लिए दूसरे शहर को, दूसरे सिटीज़ को, विलेज को, गांव में रहन सहन का ये लोग दिखाता है, बनाता है। ये बहुत तकलीफ़ करते हैं बेचारे लोग। तो मैं एज ए यूट्यूबर उनको सैल्यूट करता हूँ। तो प्लीज़ वॉच करें, सब्सक्राइब करें, शेयर करें, कमेंट करें। नमस्कार।
फ्रेंड्स, देखिए कैसे अंत में ये साफ कर रहे हैं। तो ये लोग बहुत ही प्रोफेशनल थे, जिसको कि मैं अप्रिशिएट करना चाहता हूँ।